परवीन जी, आपके लिए प्यार भरी शायरी का वीडियो हो, जरा इस वीडियो को पूरे ध्यान से देखिएगा। खामोशी इकरार से कम नहीं होती, खामोशी इकरार से कम नहीं होती, सादगी भी सिंगार से कम नहीं होती। ये तो अपना अपना नजरिया है दोस्त, ये तो अपना अपना नजरिया है दोस्त, वरना दोस्ती भी प्यार से कम नहीं होती, वरना दोस्ती भी प्यार से कम नहीं होती।